हेलो दोस्तों, ये मेरी नर्सरी में नींबू का बाग लग रहा है। इस पर अब फूल आना चालू हुआ है। कुछ दिनों बाद फल बनना चालू हो जाएगा। इसमें साल में 2-3 बार फल आ जाता है। बहुत अच्छा फल आता है। जब फल आना चालू हो जाएगा तो मैं आपके लिए दूसरी वीडियो बना के डाल दूँगा। अब देखिए, जिस भाई को भी इस टाइप में पौधे चाहिए हों, छोटा 3-4 फुट का, 2 फुट का, तो वो मिल जाता है हमारे पास में, अवेलेबल है। बुल क्वान्टिटी, CBS नर्सरी एंड फार्म, यूपी गजरौला।